हेलो फ्रेंड्स, मैं सेल्फ विशाल और आप सभी का स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो पर हम बनाने वाले हैं पुरानी इस्त्री से हमारा सोल्डरिंग आयरन। इस्त्री मतलब जो हमारी प्रेस होती है कपड़े प्रेस करने के लिए, उससे हम यहाँ पर सोल्डरिंग आयरन बनाएंगे। ठीक है, तो वीडियो पूरे लास्ट तक देखना, मैं आपको पूरा समझाने वाला हूँ। वीडियो अगर अच्छा लाइक करना, चैनल बनाए हो तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल को, बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे मेरी हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। तो फ्रेंड, हमारे पास है बाबा आदम जमाने की एक प्रेस और फ्रेंड ये ख़राब हो चुकी है। ठीक है, ये चल नहीं रही है, तो इसका हम यहाँ पे यूज़ करेंगे और हमारा सोल्डरिंग आयरन जो है उसे हम यहाँ पर बनाएंगे। तो सबसे पहले इसे खोलना होगा और इसके अंदर जो हमारा हीटिंग एलिमेंट है उसे हम निकाल लेंगे और उसी से हम यहाँ पर हमारा सोल्डरिंग आयरन बनाएंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इसको खोलना है। तो खोलने के लिए इसके ऊपर जो एक प्लेट लगी हुई है उसको भी हम यहाँ पे निकाल लेंगे। तो काफ़ी इजी है इसे खोलना, कोई ऐसा नहीं है कि कोई आपको इंजीनियरिंग करनी पड़ेगी इसे खोलने के लिए। आप आराम से खोल सकते हो, अगर छोटे हो तो भी खोल सकते हो। ठीक है, इसके बाद जो नीचे इसमें कनेक्शन है इसको हम यहाँ पे कट कर देता हूँ इस टाइप से, और इसके नीचे वाला जो पार्ट है इसका पोर्शन है उसको अलग हटा लेंगे। इसके बाद यहाँ पर नट बोल्ट लगे हुए हैं तो उनको खोल लेंगे, और काफ़ी ज़्यादा हेवी फ्रेंड्स, ये पुरानी जो प्रेस होती है काफ़ी ज़्यादा हेवी रहती थी। ठीक है, तो इसको यहाँ पर निकाल लेंगे इस टाइप से, और इसके नीचे एक फ्रेंड्स आपको यहाँ पर इस टाइप का हीटिंग एलिमेंट दिखेगा, तो इसे हम यहाँ पर निकाल लेंगे। और फ्रेंड्स, इसी के अंदर हमारा निक्रोम वायर लगा हुआ है, तो इस निक्रोम वायर को हम निकालेंगे और इसी से हमारा हीटिंग एलिमेंट बनाएंगे सोल्डरिंग आयरन के लिए। तो इसको इस टाइप से आप निकाल लीजिए, काफ़ी ईजी है फ्रेंड्स, कोई आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी इसे निकालने में। ठीक है, तो इसको कट कर लेंगे यहाँ से, ताकि ये ईजीली, इसमें लॉक लगे हुए हैं थोड़े बहुत, तो ये खुलेगा नहीं इस टाइप से। तो इसको खोल लेंगे और इसको यहाँ से तोड़ कर निकाल लीजिए। इसके बाद ये जैसे देख सकते हो इसमें से वायर निकलेगा, आपको बिल्कुल पतला वाला चपटा से एक वायर निकल रहा है। और फ्रेंड, ये जो वायर है ये हमारा निक्रोम वायर जो होता है वही निक्रोम वायर है ये। ठीक है, इसी से हम यहाँ पर हमारा सोल्डरिंग आयरन बनाएंगे। काफ़ी गर्म हो जाता है, इसमें करंट देते हैं तो गर्म हो जाता है ये। तो इसको फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर एक इस टाइप से लपेट लिया है, ताकि ये ईजीली हम इसका यूज़ कर सकें। काफ़ी अच्छे से इसको लपेट लीजिए किसी चीज़ पर। इसके बाद मैं एक कील ले रहा हूँ फ्रेंड्स, लोहे की कील है। अगर आपको कॉपर का कुछ वायर मिल जाता है मोटा वाला तो काफ़ी अच्छा रहेगा, लेकिन नहीं मिलता तो आप कील का भी यूज़ कर सकते हो। इसको मैंने आगे से कट कर लिया है। इसके बाद इसकी नोक जो है फ्रेंड्स, इसको यहाँ पर मैं सोल्डरिंग आयरन की जो बीट होती है उस शेप में दे रहा हूँ, थोड़ा तिरछा। तो इसको यहाँ पर देख सकते हो, थोड़ा मैंने तिरछा कट कर लिया है। कट नहीं, इसको रेती से या फिर जो फाइल होती है उससे थोड़ा घिस लीजिए, या फिर किसी पट्टी पे घिस लीजिए आप। तो इसके बाद आपको हीटिंग स्लीव लेनी होगी फ्रेंड्स, इसको हीट स्लीव भी बोला जाता है और इसको फाइबर स्लीव भी बोला जाता है। ये आपको वायरिंग की शॉप पर मिल जाएगी, जहाँ पर पंखे वंखे की जो बाइंडिंग की जाती है फ्रेंड्स, उस शॉप पर मिल जाएगा इजीली। 2 या 3 रुपये में आपको बहुत सारी मिल जाएगी। ठीक है, बहुत लंबी मिल जाएगी। इसको लेना है आपको, और जो हमारी कील है फ्रेंड्स इसके ऊपर इस टाइप से लपेट लगा देना है इसको, काफ़ी ईजिली लग जाएगी ये। और एक्स्ट्रा वाले भाग को कट करना है हमें इस टाइप से। इसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, अपनी बैटरी लेनी है। कोई सी जिस टाइप की आप बैटरी यूज़ करोगे, 12 वोल्ट की बैटरी आसपास लेना है आपको, और उसका एम्पियर कम ज़्यादा हो सकता है, अपने हिसाब से देख सकते हो। तो ये मेरे पास 12 एम्पियर की बैटरी है, तो आपको अपनी बैटरी लेनी है जिससे आप इसे चलाओगे। उसके बाद जो हमारा निक्रोम वायर है उसको लेना है, और उसके बाद आपको टेस्ट करना है इसमें। ठीक है, आप थोड़ा इसमें टेस्ट करके देखिए कितना ज़्यादा गर्म हो रहा है। अगर आप ज़्यादा निक्रोम वायर लोगे फ्रेंड्स तो हमारा गर्म नहीं होगा, अगर बहुत कम लोगे तो बहुत ज़्यादा गर्म होकर ये ब्रेक हो जाएगा। तो आपको मीडियम साइज़ लेनी है इसमें, अपने हिसाब से जो बैटरी आपके पास उस हिसाब से लेना है। तो आपको यहाँ पे पहले टेस्ट करना होगा। एक सिरे पर निक्रोम वायर का जो मुंह है उसको लगा दीजिए। उसके बाद इसको लेंथ आपको धीरे धीरे चेक करनी है कि जैसे देख सकते हो मैं काफ़ी कम ले रहा हूँ तो बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है। तो अपने हिसाब से जैसे ज़्यादा लाल नहीं हो ये और ब्रेक ना हो, इतना बड़ा आपको टुकड़ा लेना है और इसे कट करना है। ठीक है, तो आप हिसाब से इसको चेक कर लीजिए इसमें करंट देकर कि कितना ज़्यादा गर्म हो रहा है। उसके बाद इसका टुकड़ा कट करने के बाद आपको एक कोई सी भी ऐसी वायर लेना है। उस वायर को आपको क्या करना है, आगे से मोड़ना है इस टाइप से। तो इसमें हम यहाँ पर कनेक्शन करेंगे अब। ठीक है, तो इस टाइप से मोड़ दीजिए आप, और हमारा जो हमारा निक्रोम वायर जो हमने कट किया अभी उसको इस टाइप से मोड़कर यहाँ पर लगा सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये जो तरीका मैंने आपको दिखाया अभी, इसकी लेंथ नाप कर आपको इसमें चेक करना है कौन सा ज़्यादा गर्म तो नहीं हो रहा, ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए। तो ये आप किसी भी वोल्टेज के ऊपर बना सकते हो। ठीक है, जैसे आप 3.7 वोल्ट पे भी बना सकते हो, 9 वोल्ट पे बना सकते हो, 12 वोल्ट, 18 वोल्ट, इस टाइप से आप अपने हिसाब से बना सकते हो। ठीक है, मैंने आपको एक आइडिया दे दिया है यहाँ पर। इसके बाद जो हमने कील ली थी फ्रेंड्स, और इसके ऊपर हमने फाइबर स्लीव लगाया था, इसके ऊपर आपको इस टाइप से लपेटना है इस निक्रोम वायर को धीरे धीरे। ठीक है, और ध्यान रखना है आपस में टच नहीं होना चाहिए। अगर आपस में टच हो जाएगा तो फिर इसमें क्या होगा, जो करंट है वो जल्दी से पास हो जाएगा और ये हमारा गर्म नहीं हो पाएगा। तो आपको थोड़ी इसमें गैप रखनी, जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रहा, ध्यान से देखिए आप, थोड़ी हल्की हल्की गैप दिखेगी इसमें। तो ये गैप आपको रखनी है इसमें। और इसके बाद थोड़ा आपको फेविक्विक जो हमारा इंस्टेंट ग्लू जो होता है, सुपर ग्लू, उसको लगा देना थोड़ा सा।
इस टाइप से, ताकि ये वापस खुले नहीं। इसके बाद मैं हीट स्लीव जो होती है हमारी फाइबर स्लीव, उसका टुकड़ा ले रहा हूँ यहाँ पर थोड़ा सा, और ऊपर से लगा रहा हूँ ताकि इसमें शॉर्ट सर्किट ना हो आप इसमें। तो यहाँ पर इस टाइप से लगा दीजिए और यहाँ पर थोड़ा फेकिक डाल दीजिए आप। ये हमारा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। इसके पीछे वाले भाग में भी मैंने एक वायर लिया है फ्रेंड्स, उसको भी इस टाइप से यहाँ पर लगा दिया, जैसे मैंने आगे की साइड में लगाया था अभी आपको दिखाकर। और वीडियो लंबी ना हो इसलिए मैंने फटाफट से लगा के दिखा दिया, ठीक है, वरना बहुत सारे बोलेंगे कि वीडियो काफ़ी लंबी बनाते हो विशाल भाई आप। तो मेरा मकसद ऐसा नहीं होता फ्रेंड्स कि वीडियो लंबी करना, मेरा मकसद होता है आपको पूरा समझाना। इसके बाद मैंने एक और हीट स्लीव ली फ्रेंड्स, उसको थोड़ा मैंने बीच में से कट करके इसके ऊपर पूरा लपेट दूंगा मैं। इससे होगा क्या फ्रेंड्स, ये थोड़ा अच्छा दिखेगा हमारा, क्योंकि ये हमने वायरिंग की है, वायरिंग थोड़ी ढक जाएगी इसके ऊपर से। अगर इसको नहीं लगाओगे तो भी चलेगा फ्रेंड्स, लेकिन इसको ऊपर से लगा देंगे तो अच्छा दिखेगा थोड़ा बहुत, ठीक है। और अगर आपके पास कोई पाइप है फ्रेंड्स कॉपर का या फिर एल्यूमिनियम का, तो वो भी इसके ऊपर लगा सकते हो, जिससे हमारी बिल्कुल ऐसा लगेगा जैसे मार्केट से हमने खरीदा है, लेकिन नहीं होगा फ्रेंड्स, क्योंकि मिलता नहीं ईजिली, काफ़ी पतला वायर। इसके बाद इसकी वायरिंग कर लेंगे हम। तो दोनों वायर पे आपको 2 वायर लगाने, थोड़े मजबूत वाले, जो हमने घर पे वायरिंग करते फ्रेंड उस टाइप के आपको वायर लेने और दोनों पे लगाने। तो इस टाइप से देख सकते हो मैंने आटी दे दी इसके ऊपर, और वायर को थोड़ा मोड़ दिया, ऐंठ दिया और ऊपर से दबा दिया है। इस पर हम सोल्डरिंग नहीं कर पाएंगे क्योंकि सोल्डरिंग तो है ही नहीं अपने पास, ताकि हम सोल्डरिंग कर ले इस पर। तो इस टाइप से मोड़कर आप इसे टाइट कर दीजिए। इसके बाद मैं फ्रेंड्स एक पाइप ले रहा हूँ, UPVC पाइप है फ्रेंड्स। ये गर्म पानी में जो हमारे काम आता है, गर्म पानी के हीटर जो होते हैं, हीट उसमें गर्म पानी ईजिली पिघलता भी नहीं फ्रेंड्स। और इसमें फिर भी हम थोड़ा इसमें सेफ्टी रखेंगे। तो मैं एमसील ले रहा हूँ फ्रेंड, 10 रुपये में आपको इजीली कोई सी भी दुकान पे मिल जाएगा, स्टेशनरी पे या फिर आपको हार्डवेयर की शॉप पर कहीं पे मिल जाता है 10 रुपये में। इसमें से दोनों जो पेस्ट हमारी ट्यूब निकलेगी, पेस्ट जो भी निकलता है इसमें से, उनको दोनों को अच्छे से मिक्स करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, जो हमने अभी एलिमेंट जो बनाया है उसको पाइप के अंदर डालना है और बीच सेंटर में लगाना है, ठीक है। जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ, इस टाइप से आपको इसमें सेट करना है। और जो हमने अभी एमसील जो अभी मेल्ट की थी, मतलब मेल्ट किया, इसको मिक्स किया था, उसको यहाँ पर आगे की साइड में लगाना है। तो आप बोलोगे फ्रेंड्स ये गर्म होके एमसील तो पिघल जाएगी, तो फ्रेंड्स ऐसा नहीं होता है। ये एक बार सूखने के बाद आप इसे गर्म करोगे तो भी इस पर कोई असर नहीं होगा। तो हमारी जो गर्मी है ये सोख लेगा और हमारे पाइप को पिघलाएगा नहीं, ठीक है। तो ये हमारा सूख चुका है, लगभग 2 से 3 घंटे इसे छोड़ना होगा आपको सूखने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स जो अब इसमें कनेक्शन कर लेंगे हमारी बैटरी से, और इसे हम चला के दिखाता हूँ मैं आपको, ठीक है। तो आपकी जो कोई सी बैटरी होगी उसमें इसका कनेक्शन कर लीजिए आप, जैसे मैंने आपको दिखाया था आपको किस टाइप से बनाना है। कोई सी भी बैटरी से चला सकते हो आप इसे, और इसमें प्लस माइनस का कुछ नहीं होता है, तो कोई सा भी वायर किधर भी लगा सकते हो आप, ठीक है। तो ये हमारा हो चुका है, अब मैंने कनेक्शन कर दिया है। और इसको लगभग फ्रेंड्स ये 10 से 12 सेकंड के अंदर हमारा पूरा गर्म हो जाता है, चल जाता है, काफ़ी जल्दी गर्म हो जाता है। ये जो हम मार्केट से लेके आते हैं उससे भी बहुत जल्दी गर्म हो जाता है ये। तो जैसे देख सकते हो इसमें से हल्का हल्का स्मोक निकलना स्टार्ट हो चुका है, देख सकते हो यहाँ पर। तो फ्रेंड्स आप पहली बार जो इसे चलाओगे तो इसमें से थोड़ा स्मोक निकलेगा, ठीक है। स्टार्टिंग में जो पहली बार चलाओगे तो लगभग इसमें 5 से 10 मिनट तक इसमें से स्मोक निकलेगा, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें हमने फाइबर स्लीव जो लगाई है वो इसमें जलेगी। तो आप ऐसा टेंशन मत लेना कि इसमें से स्मोक निकल रहा है मतलब ये ख़राब है या जल रहा है या फिर हमारा आग लग सकती है, तो ऐसा कुछ नहीं होगा। इसमें हमने स्मोक निकलेगी फ्रेंड्स, आप टेंशन मत लेना, ठीक है। तो थोड़ा गर्म होने के बाद 5 या 10 मिनट बाद इसमें से स्मोक निकलना बंद हो जाएगा और इससे आप यूज़ में ले सकते हो। तो यहाँ पर मैं आपको इसमें सोल्डरिंग करके दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देख सकते हो मैं एक मोटर है मेरे पास, इस मोटर में मैं आपको सोल्डरिंग करके दिखाता हूँ, ठीक है। और काफ़ी अच्छे से फ्रेंड्स ये चल रहा है, देख सकते हो आप। अभी क्या इसमें से स्मोक निकल रहा है बहुत, क्योंकि ये अभी स्टार्टिंग में होता है ना, पहली बार जो होता है फ्रेंड्स, तो स्मोक निकलेगा थोड़ा बहुत, आप टेंशन मत लेना, क्योंकि हमारी फाइबर स्लीव जब तक नहीं जलेगी उस तक जब तक इसमें से स्मोक निकलेगा। तो यहाँ पर अब देख सकते हो इसमें से स्मोक काफ़ी कम निकलना हो चुकी है, क्योंकि इसे थोड़ा टाइम हो चुका है। अब यहाँ पर जैसे देख सकते हो वायर मैं आपके सामने चला के दिखा रहा हूँ, इसमें इसने अच्छे से वो सोल्डरिंग कर दी है हमारे यहाँ पर, देख सकते हो। और काफ़ी जल्दी गर्म हो जाता है फ्रेंड्स, ऐसा नहीं कि आपको टाइम रुकना होगा, आपका इंस्टेंटली ये चल जाएगा। और देख सकते हो मेल्ट भी काफ़ी अच्छे से कर रहा है हमारे वायर को, जो सोल्डरिंग वायर जो होता है इसे अच्छे से मेल्ट कर रहा है ये। और इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर देख सकते हो ये अच्छे से सोल्डरिंग कर दी है। और फ्रेंड्स मैं अपने चैनल पे कोई भी फेक वीडियो नहीं बनाता हूँ कभी भी, सारी वीडियो रियल होती है और यूजेबल होती है आपके लिए। मैं सारी वीडियो इसीलिए बनाता हूँ ताकि आपकी यूज़ होए, कोई फालतू वीडियो नहीं बनाता हूँ। और आप पूछोगे फिर जैसे 9 वोल्ट की बैटरी पे चला सकते हैं क्या, तो फिर 9 वोल्ट की बैटरी जो होती है उसका एम्पेयर काफ़ी कम होता है, तो उस पर ये वर्क नहीं करेगा। आप 9 वोल्ट का एडाप्टर का भी यूज़ कर सकते हो या फिर 9 वोल्ट का जो ट्रांसफार्मर होता है उसका यूज़ कर सकते हो, लेकिन एम्पेयर थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए, लगभग उस पर 3 एम्पेयर 4 एम्पेयर के आसपास होना चाहिए, तभी ये वर्क करेगा।
और उस पर फ्रेंड्स अगर आपका एम्पेयर कम है जैसे 2 एम्पियर, तो आपको उसका जो वायर है, जो निक्रोम वायर है, उसकी लेंथ कम लेनी होगी। अगर ज़्यादा लोगे तो फिर वो हीट नहीं करेगा, ठीक है। तो आपको थोड़ा बहुत समझ के दिमाग लगाकर थोड़ा बनाना होगा इसे, ठीक है। तो वीडियो फ्रेंड्स लाइक कर देना। इस टाइप से मैं आपके लिए यूजेबल वीडियो बनाता हूँ और सारी वीडियो रियल बनाता हूँ, और शेयर भी कर सकते हो अगर अच्छी लगती है फ्रेंड्स आपको तो फ्रेंड वीडियो कैसी लगी आपको मुझे कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो अगर अच्छे तो लाइक करना, शेयर करना, और चैनल पर नए हो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना इसी टाइप की अमेजिंग वीडियो देखने के लिए। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, जहाँ पर मैं रोजाना अपने नई नई पोस्ट डालता हूँ टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। तो आपको उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, और मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, बाय एवरीबॉडी।